बिहार में सीट बंटवारे पर एनडीए में गतिरोध। चिराग की शर्तों ने बढ़ाया बीजेपी का सरदर्द। एक्सपोस में लिखा, जीना है तो मरना सीखो। नाराज मांझी का भी बैठक से किनारा। महागठबंधन में भी सीटों पर जबरदस्त खींचतान। डिप्टी सीएम पद के ऐलान पर अड़े मुकेश सहनी। कांग्रेस का 2 टूक इनकार। अखिलेश आजम की मुलाकात पर नई तनातनी। रूट को लेकर प्रशासन की आपत्ति। बरेली से प्लेन से रामपुर जाएंगे अखिलेश। जहरीले कफ सिरप में मासूमों की मौत का थम नहीं रहा सिलसिला। छिंदवाड़ा में 3 और बच्चों ने गंवाई जान। एमपी में अब तक 19 मौत। ड्रग विभाग की छापेमारी। और वायुसेना दिवस पर शौर्य और पराक्रम का अद्भुत प्रदर्शन। परेड में दुश्मनों के चक्के चुराने वाले लड़ाकू विमानों की उड़ान। ऑपरेशन सिंदूर के रणबांकुरों का सम्मान।